करो खांसी करो और जोर से। कितने दिन से जमा लग रहा है? कल से हुआ। और क्या खाए थे? केला और ठंडा पानी। चलो भाप देंगे और दवाई चालू करेंगे। फीवर और ठंडी चीज़ें जो हमारे बॉडी में कफ जमा दे वो काम नहीं करना है। अभी आपने कफिंग सुना, एकदम छाती में कफ का जो क्वांटिटी है बहुत ज़्यादा है, इसलिए मैंने ट्रीटमेंट शुरू किया है। नेबुलाइजर मशीन 5 डेज़ कंटिन्यू अलॉन्ग विथ एंटीबायोटिक और कुछ LS सिरप कंटेंट है एंड डेफिनेटली आराम हो जाएगा। बट यह है कि 5 डेज़ कंटिन्यू ट्रीटमेंट चलेगा एंड नेबुलाइज़र की मदद से जो कफ सॉलिड फॉर्म में है लिक्विड फॉर्म में होके माउथ के थ्रू बाहर आएगा। एंड जो कुछ भी है बनाना, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक वगैरह एकदम अवॉइड कर देना है इस केसेस में। एंड यही होता है, क्रोनिक केस हो जाए तो न्यूमोनिया का असर ले लेता है बच्चों में, खास करके ऐसी उम्र में है। दोस्तों वीडियोस अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। इसी पार्ट का नेक्स्ट वीडियो ज़रूर बनाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।